ठंड का मौसम है और ये गर्मा गर्म वेजिटेबल सूप का आनंद जब आप लेंगे तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। आज हम आपको वेजिटेबल सूप का बहुत ही आसान तरीका बताएंगे और ये बहुत टेस्टी भी होगा। दोस्तों आप लोग पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं अनु और आप देख रहे हैं अनुज किचन। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गैस पे एक बर्तन रखा है और गैस ऑन किया और उसमें ऑयल डालेंगे और ऑयल गर्म हो जाए तो उसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे और इसके बाद इसमें हरी मिर्च डालेंगे और इसके बाद इसमें हम कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे और अदरक और लहसुन को हम अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। इससे सूप में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और इन सबको हम अच्छी तरह से भून लेंगे। ठंडियों में सूप बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं और इसके बाद हम इसमें बारीक कटी हुई हरी शिमला मिर्च डालेंगे और बारीक कटा हुआ गाजर डालेंगे और बारीक कटी हुई ब्रोकली डालेंगे। हरी सब्जियां हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं। इन सबको हमने बारीक काट लिया था और इन सबको हम भून लेंगे। हमें इन्हें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा सौटे करना है और मीडियम फ्लेम पर हम रखेंगे। फ्लेम हाई नहीं करेंगे वरना सब्जियां जल जाएंगी। इन सबको हम अच्छे से भून लेंगे, इससे इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और सूप के टेस्ट को और बढ़ाने के लिए हम इसमें 2 चम्मच सोया सॉस डालेंगे और 1 चम्मच ग्रीन चिली सॉस डालेंगे। इसे डालने से इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है, ये थोड़ा स्पाइसी हो जाता है। और 1 चम्मच विनेगर डालेंगे, इससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और इन सबको डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप स्पाइसी नहीं चाहते हैं तो आप ग्रीन चिली सॉस स्किप कर सकते हैं, बट इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इन सब चीज़ों को हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करते हुए थोड़ी देर इसे हम भूनेंगे और इसके बाद इसमें कॉर्नफ्लोर का हम पेस्ट डालेंगे। इससे हमारा सूप थोड़ा गाढ़ा हो जाता है और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। इसे भी डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। दोस्तों एक बार आप लोग इस तरह से सूप बनाकर पिएंगे ना तो आपको बहुत ही पसंद आएगा। ये वाकई में बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत फ़ायदेमंद भी होता है। और वेजिटेबल्स और मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे और पानी हम थोड़ा ही डालेंगे, में ज़्यादा पतला नहीं करना है। इसे मीडियम में ही रखना है ताकि सूप हमारा थोड़ा गाढ़ा ही रहे। और इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा काला नमक डालेंगे, इससे भी इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और इसे डालकर हम इसे अच्छी तरह मिला देंगे और इसके बाद हम इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे। नमक हम इसमें थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि हमने पहले इसमें काला नमक भी डाला है, तो इसी के अकॉर्डिंग हम नमक कम डालेंगे इसमें। और इन सबको डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम पकने देंगे। दोस्तों वाकई में ये वेजिटेबल सूप बहुत ही टेस्टी और बहुत ही फ़ायदेमंद है। और अब हम इसमें आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे भी डालकर हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे अच्छे से पकने देंगे। हम इसे बराबर चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से चिपके ना। और ये जब अच्छे से उबलने लगे तो हम इसे ढककर 2 मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे। और 2 मिनट बाद हम इसे खोलकर चेक करेंगे कि हमारा वेजिटेबल सूप पका है कि नहीं। और ये देखिए ये लगभग पक चुका है। सूप हमारा धीरे धीरे गाढ़ा हो रहा है। अब हम इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया डालकर इसे भी मिक्स करेंगे और गैस को ऑफ कर देंगे। और ये देखिए सूप हमारा तैयार है।
और ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है और कितना अच्छा कलर आया है। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। और ये देखिए सूप हमारा बिल्कुल तैयार है। ठंडियों का बहुत ही फ़ायदेमंद और बहुत ही टेस्टी वेजिटेबल सूप। अगर आप इसे एक बार बनाकर पी लेंगे ना तो बार बार बनाना चाहेंगे, ये इतना टेस्टी होता है और टेस्ट के साथ साथ फ़ायदेमंद भी होता है। तो हेलो फ्रेंड्स, आपको हमारी ये वेजिटेबल सूप रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किए हों तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। हमारी वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।